औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाह पाक के बाबरकत नाम के साथ शुरू, जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। वाहदहू ला शरीक है, मालिक कुल जहान है, अकेला है, उसका कोई शरीक नहीं है। करोड़ों दरूद सलाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और आपकी आल पर। आप हमारे आखिरी नबी हैं, आप खातमुल नबीन हैं, आपके बाद कोई नबी नहीं आएगा, आप वजह तख्लीक़ कायनात हैं। ये ईमान हर मुसलमान का है। मैं हूँ हकीम ख्वाजा मोहम्मद नईम सलीम दवाखाना बुलवाल की तरफ से आप तमाम दोस्तों की खिदमत में हाजिर हूँ एक नए नुस्खे के साथ और एक नए टॉपिक के साथ। हमारा जो आज का मौजू है, हमारा जो आज का टॉपिक है, ये खांसी के हवाले से है। एक बेहतरीन किस्म की दवा, बड़ी मुख्तसर सी दवा और थोड़े से अज्जा से तैयार होने वाली दवा और ज़्यादा महंगी भी नहीं है। बड़ी आसानी के साथ आप इस दवा को तैयार कर सकते हैं, कोई मुश्किल का सामना नहीं है। सिर्फ आप इस वीडियो को देखें, समझें और अपना नुस्खा बना लें। इस नुस्खे के अंदर जो अज्जा शामिल है उनकी तरफ जाने से पहले मैं आप तमाम दोस्तों से गुजारिश करूंगा कि जो दोस्त मेरे चैनल के ऊपर नए हैं और जिन्होंने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, वो खुद भी चैनल को सब्सक्राइब कर दें और अपने दोस्तों को भी चैनल के ऊपर इन्वाइट करें ताकि मोहब्बतों का यह सिलसिला चलता रहे। याद रहे, यूट्यूब के ऊपर हमारे 3 चैनल इस वक्त आप दोस्तों की खिदमत कर रहे हैं, जिनमें सलीम दवाखाना बुलवाल है, कमाल हिकमत चैनल है और अनमोल तिब्बी नुस्खे शामिल है। आपसे गुजारिश है कि आप तीनों चैनलों का विजिट करें। चैनल पसंद आने की सूरत में चैनल को लाइक कर दें, सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को सी फास्ट पे कर दें ताकि हमारे आने वाली तमाम वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिलता रहे। अपने नुस्खे की तरफ आए तो इस नुस्खे के अंदर जो अज़ा शामिल हैं उनसे भी आपको मुतारफ करवाते हैं। लेकिन यह दवा आपको बता दें कि यह जो दवा है ये न सिर्फ खांसी के ऊपर काम करती है बल्कि ये गले की खराश के ऊपर भी काम करती है और बलगम का इखराज करती है। दमे में भी मुफीद है, खासतौर पर उन लोगों के लिए जिनको सफेद रंग की बलगम आती है और कसरत से आती है, उन लोगों के लिए ये एक बेहतरीन किस्म की दवा है। इसके अलावा जिन लोगों की खांसी मुसलसल रहती है उनके लिए एक जबरदस्त किस्म की दवा है और ये खांसी का इखराज भी करती है और साथ रिलीफ भी देती है खांसी से। ये दवा जो है ये हब्बे कफ के नाम से भी मशहूर है और इसके अलावा ये हब्बे खांसी के नाम से भी मशहूर है। इसके अलावा हम इसको जो नाम दे रहे हैं वो है नेचुरल कफ कैंडी का, क्योंकि ये दवा जो है ये चूसने वाली दवा है और गले की खराश को भी मुफीद है। इसके अलावा ये खांसी, जैसा कि आपको बताया कि इखराज बलगम करती है, सीने से बलगम का इखराज करती है। चेस्ट इन्फेक्शन के अंदर इस दवा को दिया जा सकता है। जो खांसी किसी दवा से भी ना ठीक हो रही हो, इस दवा के थोड़े से इस्तेमाल से, मुसलसल थोड़े से इस्तेमाल से आप इस दवा के रिजल्ट लें तो इंशाल्लाह ताला आपको बेहतरीन किस्म का रिजल्ट मिलेंगे। तस्वीर में आपको इस तरफ लगा दूंगा या इस तरफ लगा दूंगा ताकि आपको अद्वियात की पहचान हो जाए। नुस्खे की तरफ आते हैं तो इस नुस्खे के अंदर 2 अज्जा सिर्फ हैं, जिनमें पहले नंबर पे है काकड़ा सिंगी और दूसरे नंबर पे है इसमें फिलफिल दराज, जिसको हम मग्गा भी कहते हैं पंजाबी में, उर्दू में मग्गा भी कहते हैं और तिब्बे यूनानी के अंदर जो इसका नाम है वो फिलफिल दराज है। अच्छा जी, आपने अब करना क्या है? आपने करना है सबसे पहले यह है कि काकड़ा सिंगी के अंदर जाला होता है, वो आपने जाला जो है वो लाजमी निकाल लेना है। वो जाला अंदर नहीं रहना चाहिए दवा के अंदर, ठीक है जी। आपने बड़ी सफाई के साथ उसको साफ करना है। और दूसरे नंबर पे आपने मग्गा जो है इनको आपने कपड़े के साथ रगड़ लेना है ताकि अगर गर्दो गुबार या मिट्टी वगैरह हो तो वो साफ हो जाए। दोनों अज्जा आपने साफ सुथरे करने हैं और साफ सुथरे करके आपने पिसाई करने हैं और दोनों अज्जा आपने बराबर वजन लेने हैं। जितने मिकदार में भी आप इस दवा को बनाना चाहें, ये मतब के लिए तो बहुत जबरदस्त किस्म का नुस्खा है। जो मेरे साथी मतब करते हैं वो इस नुस्खे को ज्यादा मिकदार में बना लें और अपने मतब के ऊपर इस दवा का तजर्बा करवाएं। इंशाल्लाह ताला आपको बेहतरीन किस्म का रिजल्ट मिलेगा। बड़ा मुख्तसर सा नुस्खा है लेकिन मुजरब है, ऑथेंटिक है और बेहतरीन रिजल्ट देता है। आपने दोनों अज्जा बराबर वजन ले लेने हैं और शहद की मदद से आपने चने बराबर गोली बनानी है। बड़े चने बराबर आप गोली बना लेंगे। दिन में आप 2 से 4 गोलियां जो हैं वो मरीज को कहें कि वो मुंह के अंदर रखे और इनको चूसे। इंशाअल्लाह ताला कुछ दिन के मुतवातर इस्तेमाल से खांसी भी ठीक हो जाएगी, दमे को भी रिलीफ देगी, सांस की तंगी भी ठीक करेगी, सांस की नालियों को खोलेगी भी सही, बलगम जितनी भी सीने पे गले के अंदर होगी वो उनका इखराज करेगी और बेहतरीन किस्म का आपको रिजल्ट देगी। बेहतरीन नुस्खा है, सादा सा नुस्खा है, छोटा सा नुस्खा है लेकिन रिजल्ट कमाल का है। आप इस नुस्खे को बनाएंगे तो इंशाअल्लाह ताला आप इसके रिजल्ट से हैरान हो जाएंगे। ये फौरी असर दवा है, फौरी रिजल्ट देती है, कोई दिनों के अंदर वाला चक्कर ही नहीं है। बड़ा मुख्तसर सा नुस्खा है और फौरी रिलीफ वाला नुस्खा है।
آپ اس نسخے کو بنائیں، استعمال کریں اور اپنے فیڈ بیک سے ہمیں لازمی آگاہ کریں۔ آپ کے فیڈ بیک ہماری رہنمائی کرتے ہیں، ہمیں مزید آگے بڑھنے کا حوصلہ دیتے ہیں۔ ایک بار پھر آپ تمام دوستوں سے گزارش کہ جو دوست میرے چینل کے اوپر نئے ہیں اور جنہوں نے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا وہ خود بھی چینل کو سبسکرائب کر دیں اور اپنے دوستوں کو بھی چینل کے اوپر انوائٹ کریں تاکہ محبتوں کا یہ سلسلہ چلتا رہے۔ حاضر ہوں گے انشاءاللہ تعالی اسی طرح کے مفید و مجرب ویڈیو کے ساتھ۔ اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔